ये गाड़ी है सिविक एक्स और इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है कि बैड साउंड आ रहा है। जब हमने गाड़ी को चेक किया तो इस गाड़ी का एडजस्टर जो है वो खराब था। अभी हमने एडजस्टर चेंज कर दिया है, बेल्ट एडजस्टर, और साथ में इस गाड़ी का प्रॉब्लम था, इस गाड़ी का ये आप चेक कर सकते हैं कि बेल्ट जो है ये डैमेज हो गया। अभी हमने क्या किया है, इसका एडजस्टर नया डाल दिया और एडजस्टर नया डालने के बाद ये गाड़ी का बेल्ट जो है ये भी नया डालने लगे हैं। पुराना बेल्ट टोटल टूट गया है, लेकिन अभी हम जब नया बेल्ट डालेंगे तो गाड़ी के अंदर ये बैड साउंड भी खत्म और एडजस्टर डालने से भी गाड़ी के बैड साउंड खत्म हो जाएगा। ज्यादातर गाड़ियों के अंदर, इन मॉडल के अंदर एडजस्टर का प्रॉब्लम आता है, जो कि अपनी लिमिट पूरी करने के बाद आवाज करना शुरू हो जाता है। तो अगर आपकी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है तो आप चेक करवा के अपनी गाड़ी का बेल्ट का एडजस्टर चेंज करवा के बैड साउंड से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अलश्रीवा ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार। अल्लाह हाफिज।